अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? बहुत दिनों के बाद वीडियो बनाई है। कुछ जानवरों ने घास वगैरह खा लिया, सब खड़े इंतज़ार में बाहर धूप में जाने के। एक का दूध निकल रहा है कई जगह से, हमारे भैंस का नहीं कट्टा है, चक्कर है। ये हमारी भी गाय खड़ी है, ये खड़ी है, देखो मेरी कुत्ती देखें वो कैसे खेलती है। देखो कितने प्यार से खेलती है।